नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे होम्योटिक्स चैनल में। आज हम बात कर रहे हैं कोरोना के जो शुरुआती लक्षण हैं, जैसे तेज़ बुखार आना, खांसी आना, जुखाम और गले में खराश हो, सांस लेने में तकलीफ़ हो और इसके साथ आपको किसी चीज़ में खुशबू ना आए, तब आपको होम्योपैथिक जो दवाई है ज़रूर लेना चाहिए। और ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को भी मजबूत करेंगी और आपके जो ये रोग हैं, बुखार वगैरह, खांसी है, इन सब को सही करेगा। जब ये सब सही हो जाएंगी, आपकी इम्यूनिटी पावर सही होगी, तो कोरोना खुद ही ख़त्म हो जाएगा। और जब खुशबू ना आए, सांस लेने में दिक्कत है, तब एक जांच ज़रूर करवा लें। और जांच में अगर पॉजिटिव आता है, तब भी ये दवाएं लेते रहें। और अगर निगेटिव है, तब भी ये दवाई लेते रहें। अगर बुखार है, आपको खांसी है, जुखाम है, ये सभी दवाएं उसमें भी काम करेंगी। होम्योपैथिक हमेशा सिम्टम के ऊपर काम करती है और आपके इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है, रोगों को ख़त्म करती है। अब बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की, जो इस समय नंबर 1 पर है और बहुत ही चर्चित मेडिसिन है, आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम का जो पेशेंट होता है, बहुत ही सुस्ती के साथ बेचैनी का अनुभव करता है और इसे प्यास भी अधिक लगती है, इन पानी थोड़ा थोड़ा करके पिएगा। इसका रोग आधी रात में बढ़ जाता है। इन सभी लक्षणों पर आर्सेनिक एल्बम देते हैं। 2 पर जो मेडिसिन है, जेलसिनियम। जेलसिनियम इस समय कोरोना के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है। जो इसका रोगी होता है, उनके मांसपेशियों में अत्यधिक दर्द होती है और सुस्ती रहती है और इस पेशेंट को नींद सी आई रहती है। चुपचाप लेटे रहने की इसकी इच्छा रहती है। इन सभी लक्षणों पर जेलसिनियम मेडिसिन देते हैं। नंबर 3 पर है रेस्टॉक्स। रेस्टॉक्स जो रोगी होता है, उसके शरीर में दर्द रहता है, बेचैनी रहती है और इसको हिलने डुलने से आराम लगता है। इन सभी लक्षणों पर रेस्टॉक्स मेडिसिन अब बात करते हैं चौथी मेडिसिन की, एंटिमटार्ट की। एंटिमटार्ट का जो पेशेंट होता है, उसके सीने में बलगम जमा रहता है और घड़ घड़ की आवाज़ आती है, लेकिन खांसने पर बलगम नहीं निकलता है और इसकी जीभ के ऊपर सफ़ेद मैल टाइप का जमा रहता है। इन सभी लक्षणों पर एंटिमटार्ट मेडिसिन अब बात करते हैं पेटेंट दवा की, जो इस समय 5 नंबर पर है, फेब्रोसिन ड्रॉप। ये बहुत ही बढ़िया काम करती है बुखार में और बुखार को जल्दी से जल्दी ठीक करती है।
नंबर 6 पर है बायो कॉम्बिनेशन 6 नंबर। बायो कॉम्बिनेशन 6 जो खांसी जुखाम के लिए बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है। और 7वें नंबर पर SBL की स्टोडल प्लस कफ सिरप, ये भी खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है। अगर खांसी अधिक आती हो तब इस सिरप को भी ले सकते हैं। इन सभी दवाओं को आप बड़े मेडिकल स्टोर पर होम्योपैथिक के ये सारी दवाएं खरीद कर ले आएं और घर पर रख लें। जो ये दवाएं हैं ये आपकी ख़राब होने वाली नहीं है। अगर किसी को बुखार आ रहा है तब भी आप दे सकते हैं, किसी को खांसी आ रही है तब भी दे सकते हैं। बार बार बाहर जाने का, दवाई लाने का झंझट नहीं रहेगा और आप इन्हीं में से दवाएं दे सकते हैं जो इस समय कोरोना के लिए और सर्दी खांसी जुखाम के लिए, बुखार के लिए जो चल रही हैं। बुखार है तब आप फेब्रोसिन ड्रॉप दे सकते हैं। खांसी है तो बायो कॉम्बिनेशन 6 और ये सिरप भी दे सकते हैं। अगर आपका कोरोना पॉजिटिव निकल आता है तब आपको क्वारंटाइन रहने की ज़रूरत है। नहीं निकलता है तब कोई बात ही नहीं। मास्क और सैनिटाइज़र करते रहें और भीड़ भाड़ इलाके में ना जाएं। अब बात करते हैं इनको लेना कैसे है। जो आर्सेनिक एल्बम है 30 पावर में लेना है और इसको सीधे जीभ पर 2 बूंद डालना है। दिन में 3 बार या 4 बार देनी है। और नंबर दूसरे पर जेलसिनियम, इसको भी सीधे जीभ पर 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार दें। इसके बाद प्रेस्टॉक्स मेडिसिन, इसको भी दिन में 3 से 4 बार दें, 2 बूंद सीधे जीभ पर। अब बात करते हैं एंटीमटार्ड। एंटीमटार्ड को दिन में 2 बूंद 2 से 3 बार दें। और खांसी बलगम ज़्यादा ही परेशान कर रहा है तब आप 3 बार भी दे सकते हैं। और फेब्रोसिन जो ड्रॉप है उसको आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, 15-15 बूंद 1/4 कप पानी में। अगर बुखार जल्दी जल्दी आ जाता हो तो इसको हर 3 घंटे पर भी ले सकते हैं। इसके बाद जो आपका बायो कॉम्बिनेशन 6 नंबर है उसको भी 4-4 गोली 3 टाइम लेना है। 3 बार भी ले सकते हैं, 4 बार भी ले सकते हैं। अब इसके बाद SBL की जो कफ सिरप है स्टोडल प्लस, उसको और खांसी ज़्यादा आ रही है इसको भी शामिल कर सकते हैं। आपको 5 से 10 ml लेना है हल्के गुनगुने पानी में 3 बार। और अगर कोई ये सभी दवाओं जो बताई हैं अगर कोई बच्चा है तब आपको इसकी हाफ डोज कर देनी है।
और टाइम वही रहेगा जो टाइम बताया है, 3 से 4, 3 से 4। और जब बुखार, खांसी वगैरह जैसे ही शुरुआत हो जाए वैसे ही इन दवाओं को तुरंत ही चला दें, जिससे कि कोरोना आप पर हावी ना हो सके। और 5 से 7 दिन अगर हो जाते हैं तो वो अपनी पकड़ मजबूत कर लेता है, तो उससे पहले ही आप इन दवाओं को दे सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी पावर को बढ़ा सकते हैं, और जो भी ये रोग हैं उन्हें जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। आप स्वस्थ रहें, यही कामना है।